On the newsroom yesterday, we got you part one of the India Today Mood of the Nation opinion poll. On the show tonight, we are focusing on the performance of Arvind Kejriwal and the perception about the Aam Aadmi Party all across the country. Let's take the first data point that we're looking at. This looks at who's the most popular politician across the country. Who's the most popular candidate to be PM? Sonia Gandhi at 5, Rahul Gandhi at 7, Jayalalitha at 7. Now, add up Rahul and Sonia, it's 12, but Arvind Kejriwal is at 15. Ahead of him is only Narendra Modi at 36. But interestingly, Arvind Kejriwal is now the second most popular politician in the country, the people's choice to be CM. Who's the most popular chief minister? Now, we're looking here at the figures for the numbers from the state. West Bengal, 31% think it's Mamata Banerjee. Nationally, it's 5. For Naveen Patnaik as well, it's 5 nationally. But in his state, he has 69% popularity. For Chandrababu Naidu, 55% inside Andhra Pradesh, 6% nationally. For Akhilesh, it's 8% in his state, 8% nationally and 34% in his state. Arvind Kejriwal is the topper, 17% national popularity as the country's most popular CM. 55% in the state of Delhi. What should the Aam Aadmi Party government really be focusing on? And what do people think of Arvind Kejriwal? We asked people to pick a word that describes Kejriwal. Political maverick was the top choice at 40%. Right after that came opportunist at 34%. 14% of the respondents thought that Kejriwal is an anarchist. 12% didn't express an opinion. After this, what should the Kejriwal government be doing first? What should be its priority? Now, 43% say reducing corruption should be the number one priority of the Kejriwal government. 27% say reducing power and water rates. Introducing the Jan Lokpal comes in at number 3 with 12%. Developing infrastructure is at number 4 at 10%. Should the Aam Aadmi Party go national? A majority of the respondents seem to believe that what Yogendra Yadav was suggesting is correct. 47% say the party must go national. 35% believe it must stick to Delhi. Who do people think of as an honest politician? LK Advani comes in at 5%. Sonia Gandhi comes in at 5% as well. Rahul Gandhi comes in at 5%. Kejriwal gets 18% honesty approval ratings. Modi is that number one at 31%. Taken together, what this data set essentially shows is that Arvind Kejriwal, at this time at least, seems to be emerging as the second most popular politician in the country. The only possible alternative to Prime Minister Narendra Modi, at least in the perception of the respondents of the India Today Mood of the Nation opinion poll. Let's now take a look at some of the big hits and misses of the Kejriwal government, because in a moment from now, I'll be joined by Kejriwal's key lieutenant Sanjay Singh, one of the brain trusts of the party. What has the party achieved in the last 49 days? Remember, today, interestingly, is the 49th day of Kejriwal government 2.0. Less posturing this time, more focus on governance, power subsidy being implemented, which is one of their big promises. Free water up to 20,000 litres, again one of their big promises, and a task force being constituted to implement free Wi-Fi. No action yet, but a task force at least, and an anti-corruption helpline to be launched. These are some of the announcements that have been made by Kejriwal's government in the past 49 days. What are the top 5 misses? The Jan Lokpal is still in limbo. The party, in fact, hasn't been pushing for the Lokpal in the way that it did last time. There's been no action on the Swaraj Bill. In fact, Kejriwal's own actions are completely the counter of what should be done to implement Swaraj. Deadline on the CAG audit of DISCOM companies hasn't been acted on. Attention has been diverted immensely from government by the internal strife in the Aam Aadmi Party. And the government said in 100 days we'll be able to set up, the party said we'll be able to set up new colleges and schools in 100 days. That hasn't happened. It's now time for Sanjay Singh. For more on the 49-day report card of the Aam Aadmi Party government, I want to go across to Sanjay Singh, senior AAP leader, very close associate of Arvind Kejriwal. He's joining us on the newsroom tonight. Sanjay ji,
The good news from the AAP's perspective is that Arvind Kejriwal is now a national leader. His popularity is second only to that of Narendra Modi. And what's interesting is that if one were to add up the individual popularity of Sonia Gandhi and Rahul Gandhi, it is still less than that of Arvind Kejriwal. The AAP must be delighted. निश्चित रूप से ये एक अच्छी सूचना है जो आपके सर्वे से निकल के आ रही है, और इससे ये साबित होता है कि अरविंद केजरीवाल जिस ईमानदारी की राजनीति को स्थापित करना चाहते हैं उसकी स्वीकार्यता पूरे देश के अंदर बढ़ रही है। और नरेंद्र मोदी से अगर आप दिल्ली के अंदर जो सर्वे आया था उसकी तुलना करेंगे तो दिल्ली के अंदर उनकी पॉपुलैरिटी नरेंद्र मोदी से भी ज़्यादा है। अगर देश के पैमाने पर राहुल गांधी और सोनिया गांधी से ज़्यादा लोकप्रिय हैं और दोनों की लोकप्रियता को मिला लिया जाए उससे भी ज़्यादा लोकप्रियता अगर अरविंद केजरीवाल की है तो ये पार्टी काडर के लिए, देश के लोगों के लिए एक अच्छी सूचना है। और मुझे लगता है जैसे जैसे पार्टी संगठन का विस्तार होगा, जैसे जैसे हमारे कार्यक्रम लोगों तक पहुंचेंगे, हमारे आंदोलन, हमारी नीतियां लोगों तक पहुंचेंगी, आम आदमी पार्टी एक मजबूत संगठन के रूप में देश में उभरेगी। एक और सवाल था कि मोस्ट पॉपुलर सीएम कौन है, और लोगों को पूछा गया कि नेशनली मोस्ट पॉपुलर सीएम कौन है और अपने राज्य में सबसे ज्यादा पॉपुलर सीएम कौन है, और उसमें अरविंद केजरीवाल की लोकप्रियता सबसे ऊपर थी। हालांकि अपने स्टेट में नवीन पटनायक की लोकप्रियता केजरीवाल से ज्यादा थी, लेकिन नेशनली अरविंद केजरीवाल नंबर वन पर थे। लेकिन कुछ लोग कहेंगे कि ये सर्वे अभी अभी हुआ है, चुनाव के फौरन बाद 49 दिन हुए हैं आपकी सरकार को, इस वजह से हनीमून पीरियड ये केजरीवाल का अभी चल रहा है। देखिए, हनीमून पीरियड में ही आलोचनाएं भी होने लगती हैं। अगर आप महाराष्ट्र की सरकार को देखें, हरियाणा की सरकार को देखें, तो शुरुआती दिनों में ही उनकी तमाम आलोचनाएं होने लगी, चाहे वो रामपाल का मामला रहा या महाराष्ट्र में जिस प्रकार के एनसीपी से गठबंधन की उनकी बातें आईं। तो मुझे लगता है कि जो शुरुआती आपके काम का रवैया होता है वो ये संकेत देता है कि आने वाले 5 सालों में आप किस तरह से काम करने वाले हैं। नहीं, पर हम दिनों आपको में ये बता दें कि ये जो तमाम ओपिनियन पोल के नतीजे आज हम दर्शकों के सामने रख रहे हैं, ये पोल किया गया था आम आदमी पार्टी में जो लड़ाई हुई उससे पहले। तो ये जो आपने प्रशांत भूषण को निकाला, योगेंद्र यादव को निकाला, उसके बाद पार्टी की छवि खराब हुई, उसका असर इन परिणामों में नहीं दिख रहा, वो अगले मूड ऑफ द नेशन में दिखाई देगा। तो कुछ हद तक आपको लगता है कि जब लोग इसको असेस करेंगे कि क्या अरविंद केजरीवाल डिक्टेटर है, इन लोगों को निकाल दिया, वरिष्ठ नेता है, उससे कुछ हद तक ये नतीजे आपके लिए बिगड़ सकते हैं? नहीं, मुझे लगता है कि राहुल जी दोनों का मूल्यांकन अलग अलग करना पड़ेगा। अगर आप दिल्ली सरकार के काम को देखें तो हमने जो वादा जनता से किया था उस पर हम खरे उतर रहे हैं कि नहीं उतर रहे हैं, इस पर हमारा मूल्यांकन होगा। और देश के लोग ये देखेंगे कि 70 पॉइंट का एजेंडा जो अरविंद केजरीवाल लेके आए थे, जिसमें उन्होंने बिजली का दाम कम करने की बात कही थी, पानी मुफ्त करने की बात कही थी, वो सारे काम वो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। हाँ, 49 दिनों में हमने अपने एजेंडे के ऊपर काम किया है, हमने जो जनता से वादा किया था उस वादे को पूरा करने के लिए लगातार हम काम कर रहे हैं। तो जब भी सरकार का मूल्यांकन होगा तो इसी आधार पर होगा। जो पार्टी की इनफाइटिंग है, जो पार्टी के अंदर जो पिछले दिनों जो कुछ भी घटित हुआ और जो गतिरोध चल रहा है, निश्चित रूप से उसका एक गलत संदेश गया है। इस बात को स्वीकार करने में कहीं कोई मुझे दिक्कत नहीं है, लेकिन उससे सरकार के कामकाज पर कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। सरकार के कामकाज की पूरे देश में सराहना हो रही है और दिल्ली में सराहना हो रही है। अवैध कॉलोनियों में रजिस्ट्री का जो निर्णय हुआ, 50 लाख से ज्यादा आबादी इससे लाभान्वित होगी। बिजली का दाम आधा करने का जो हमने काम किया दिल्ली के अंदर, उससे बहुत बड़ी आबादी को फायदा होने वाला है। और पूरे जो सरकारी कार्यालयों में रिश्वतखोरी बंद हुई है राहुल जी, इसका एक बहुत पॉजिटिव असर पूरे दिल्ली के अंदर और देश के अंदर एक अच्छा संदेश इससे गया। पर संजय जी, हमने पूछा कि केजरीवाल को सबसे पहले क्या करना चाहिए, लोगों ने कहा रिड्यूस करप्शन अभी भी सबसे आगे है, उसके बाद बिजली पानी की दरें कम हो, जन लोकपाल बिल आए, इंफ्रास्ट्रक्चर आए, ये नीचे था। लेकिन कहीं ना कहीं इस पोल को देखकर ऐसा लगता है कि जो आपने कहा था कि केजरीवाल की सरकार आएगी और दिल्ली से करप्शन जाएगा, ऐसा कुछ हुआ नहीं है, कम से कम ये पोल ऐसा दिखा रहा है। नहीं नहीं, रिड्यूस करप्शन का मतलब ये थोड़ी हुआ कि करप्शन जा नहीं रहा है। करप्शन अभी भी जो है उसको भी खत्म करने की बात लोग कर रहे हैं। तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि 49 दिन में बिल्कुल करप्शन जीरो हो गया, लेकिन पहले की तुलना में आज आप चले जाइए सरकारी कार्यालयों में, रिश्वतखोरी करने वालों के अंदर एक भय और डर पैदा हुआ है। अभी एक टीचर, एक प्रिंसिपल ने
डोनेशन लेने की कोशिश की अवैध ढंग से, उसके ऊपर सरकार ने कार्रवाई की। एंटी करप्शन डिपार्टमेंट में हम 2 गुना कर्मचारी नियुक्त कर रहे हैं, उसको और मजबूत कर रहे हैं। 5 अप्रैल से हमारी एंटी करप्शन हेल्पलाइन शुरू होने वाली है। तो निश्चित रूप से करप्शन को खत्म करना हम लोगों की प्राथमिकता है। और सर, आप करप्शन पर इतनी बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, आपकी पार्टी का एक बड़ा वादा था कि दिल्ली में जन लोकपाल बिल आएगा। 49 दिन हो गए, अब तक हमने जन लोकपाल के बारे में ज नहीं सुना। और साथ के साथ आपका जो खुद का लोकपाल था उसको तो आपने खदेड़ के बाहर कर दिया, आपके लोकपाल को आपने निकाल दिया। दिल्ली में जन लोकपाल की कोई हवा नहीं। ना ना, एकदम गलत बात है। जन लोकपाल पे अगर आप पिछली बार हमारा देखें तो क्या आलोचना करते थे कांग्रेस बीजेपी के लोग, यही कहते थे कि साहब इन्होंने ठीक ढंग से नहीं रखा वरना हमारा समर्थन मिल जाता। दिल्ली की सरकार जो लोकपाल कानून पास करेगी उसको केंद्र की सरकार को पास करना है, तब राज्य के अंदर वो लोकपाल लागू होगा। तो इस बार हम कोई ऐसी कमी नहीं छोड़ना चाहते जिसपे केंद्र सरकार को बहाना मिले, इसलिए हम पूरी तैयारी के साथ जन लोकपाल कानून लेके आएंगे। और आप ना कहीं दूर जा रहे हैं ना हम कहीं दूर जा रहे हैं, हम इसी वादे के साथ जो जनता के बीच में गए फिर से 49 दिन हो गए बीच में आएंगे। कम से कम ये कहें कि 100 दिन से पहले दिल्ली में जन लोकपाल आ जाएगा। नंबर एक का वादा आज भी जन लोकपाल है। लोग केजरीवाल के बारे में क्या सोचते हैं, उस पर ये निकल के आया कि लोग उन्हें पॉलिटिकल मैवरिक मानते हैं, और उसके बाद आता है अपॉर्चुनिस्ट यानी कि अवसरवादी है वो, एनार्किस्ट आता है नंबर 3 पर, जहां पर 14% लोग कह रहे हैं कि वो एनार्किस्ट हैं, 34% कह रहे हैं कि वो अपॉर्चुनिस्ट हैं, और 40% कह रहे हैं कि वो पॉलिटिकल मैवरिक हैं। ये एक छवि बन गई है कि मैवरिक भी हैं और अवसरवादी भी हैं। नहीं देखिए, आप छवि कोई अपने मन से स्थापित कर लीजिए, उससे कोई मतलब नहीं है। मैं तो ये कह रहा हूं कि अरविंद केजरीवाल की लोकप्रियता का कई पैमाना है। एक तो यह है कि अनार्किस्ट उनको घोषित कर दिया गया इसलिए कि उन्होंने एक धरना दिया, और जबकि देश के कई मुख्यमंत्रियों ने केंद्र सरकार के खिलाफ धरना दिया है जिसमें नरेंद्र मोदी जी स्वयं शामिल हैं। 2006 में मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने धरना दिया था, लेकिन एक लाइन चल गई केजरीवाल के लिए तब से लगातार। नहीं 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 नहीं, नहीं, आप ये ना कहें कि लोगों ने उन्हें एक अनार्किस्ट कहा। आपको याद होगा अरविंद केजरीवाल खुद ही को अनार्किस्ट कहते फिरते थे, और उन्हें काफी अच्छा लगता था ये कहते हुए कि मैं अनार्किस्ट हूं। तो ये ना कहें कि मीडिया ने छवि बनाई। मैं आपसे कि उस एक लाइन, नहीं नहीं, उस एक लाइन को लगातार मीडिया ने बहुत दिन तक खींचा है, इस बात को भी स्वीकार कीजिए। उस बात को बार बार दोहराया है लोगों के दिमाग में, वो बात भरने में मीडिया की भी एक महत्वपूर्ण भूमिका रही। मैं मानता हूं कि उन्होंने इस बात को कहा था, लेकिन देश के पहले मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल नहीं थे जो मुख्यमंत्री रहे। कमाल की बात है, जो जवाब आपको सूट नहीं करता वो आप मीडिया के सर पर मढ़ रहे हैं। जो बाकी के जवाब है कि नंबर 1 चीफ मिनिस्टर है, नंबर 2 पे नेशनली आते हैं, उसमें मीडिया का कोई रोल नहीं। जो सवाल आपको अच्छा ना लगे उसको आप मीडिया के सर मार रहे हैं। सर, एक सवाल था कि क्या आपको, मैं मीडिया के सर नहीं मार रहा हूँ। हाँ। मैं कह रहा हूँ एक बात को अगर बार बार दोहराया जाएगा तो कहीं ना कहीं वो लोगों के दिमाग में सिंक होता है। सर, एक सवाल पूछा गया कि क्या 2019 के इलेक्शंस में आम आदमी पार्टी को नेशनली चुनाव लड़ना चाहिए, जो कि योगेंद्र यादव कह रहे थे। तो हम आपको बताएं कि 47% लोग ये कह रहे हैं कि यस, अरविंद के आम आदमी पार्टी को नेशनली देश भर में चुनाव लड़ना चाहिए। तो कहीं ना कहीं शायद योगेंद्र यादव जो कह रहे थे वो सही था, जो कि अरविंद केजरीवाल नहीं चाह रहे थे। नहीं, योगेंद्र भाई जो कह रहे थे उसको तो हमने पीएससी की मीटिंग कह के उसको स्वीकार किया था, और हमने कहा था जो कौसाम्बी में हमारी पीएससी की मीटिंग हुई थी उसके बाद हमने फैसला किया था कि हम अपनी संगठनात्मक स्थिति का जायजा लेने के बाद कहां कहां चुनाव लड़ना है इसके बारे में निर्णय लेंगे, जिस राज्य में लड़ना है वहां के बारे में भी तय करेंगे। और 2019 तो अभी बहुत दूर है, उसके बारे में अभी से फैसला कोई लेना बहुत ही जल्दबाजी होगी। Well, you're making tall promises. Now let's see if you can deliver on them in the next 49 days. The summer will be crucial for Arvind Kejriwal's performance as Chief Minister. Thank you very much, Sanjay Singh, for joining us on Hot Pursuit tonight.